Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Maya and I'm your English partner in your English learning journey. So friends, how are you doing all? I hope you all are doing fine and you are doing your English speaking practice very well. And you are not missing it for even a single day, guys. So guys, as we all know that in many states, rainy season has been started. Yes, guys, well, in my state, rainy season has started. So I thought that why not to make a video on rainy season. Here I want to tell you some sentences which you can use in your daily conversation and you will come to know new vocabulary words related to rainy season. I have told you in my previous videos many times that you have to do your English speaking practice by taking different topics. Okay, with it you will be able to create new vocabulary for yourself. You will provide new words to your brain, right guys, and you will come to know that how to frame sentences related to a particular situation. So here I thought that I should make a video, a sentence related video related to rainy season. So friends, after reading and listening these sentences, you have to practice these sentences daily at your home, and you have to practice this way that these sentences stick to your mind, stick to your tongue even, right? This is one of the best way of learning English practically. Okay guys, you have to put yourself in different situation. You have to imagine yourself in different situation. Suppose you got stuck in a traffic jam in rainy season, right? So what will you do? What things will you face? Okay, so you can imagine yourself in different situation, and then according to that situation you can create your own story. And one more thing you can do, which I told you in my previous video, that you can search some situation related sentences on Google, on social websites. You can search some phrases, some sentence structures related to a particular situation, and then you can use these things in your conversation, okay, in your speaking practice, guys. You can do it alone at your home. You don't need any partner for yourself for doing this, guys. Friends, I will call it a powerful method, powerful technique, guys. Yes, if you will practice, if you will choose a topic every day and you will speak on that topic, okay, then you will become fluent day by day. You will note a drastic change in yourself, guys. Trust me. It's a tried and tested method. I have tried it many times, guys. I won't lie. So guys, lastly, I want to say that if you are really serious about learning this language, then you need to put your heart and soul into this language. Okay, guys. So please follow it passionately. Okay. So now I'm going to share with you some sentences related to rainy season, and please watch this video till the very end, guys. And if you like this video, then please do not forget to subscribe my YouTube channel. It will motivate me, guys. So I will meet you at the end of the video. Okay. So here are the some English sentences related to rainy season. Rainy season makes the weather pleasant with cool breeze and rain showers. जो बारिश का मौसम है वो मौसम को सुहावना बना देता है कूल ब्रीज यानी कि ठंडी हवाओं से और रेन शावर्स यानी कि जो बारिश की फुहारें होती हैं उनसे. इट गिव्स रिलीफ फ्रॉम स्कॉचिंग हीट एंड इंटेंस हीट वेव्स. हमें बहुत गर्मी से निजात दिलाती हैं बारिश, और इंटेंस हीट वेव्स यानी कि जो गर्म हवाएं चलती है ना बहुत ज़्यादा लू जैसे, उनसे भी हमें मुक्ति दिलाती है. नेचर लुक्स ब्यूटीफुल इन द रेनी सीजन. इट एनहांसेस द ब्यूटी ऑफ द नेचर यानी कि जो हमारी कुदरत है, प्रकृति है, बहुत ही सुंदर हो जाती है, चारों तरफ हरा भरा हो जाता है. इट एनहांसेस यानी कि बढ़ा देती है खूबसूरती को नेचर की. तो हम कह सकते हैं इट एनहांसेस द ब्यूटी ऑफ द नेचर. वी यूज अम्ब्रेलाज एंड रेनकोट्स इन रेनी सीजन. अम्ब्रेलाज और रेनकोट्स तो यूज करते ही हैं रेनी सीजन में. फियर ऑफ रेन इज कॉल्ड ओम्ब्रोफोबिया यानी कि कुछ लोगों को डर होता है ना कई चीज़ों से, तो जो लोग बारिश से डरते हैं उनको ओम्ब्रोफोबिया हो सकता है. जैसे कि हम कह सकते हैं आई एम एन ओम्ब्रोफोबिक पर्सन
यानी कि मुझे बारिश से बहुत डर लगता है। इन केस ऑफ हैवी रेन्स वी यूज एन ईडियम, इट्स रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स। जब बहुत बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो हम एक कहावत बोल सकते हैं इसके लिए, इट्स रेनिंग कैट्स एंड डॉग्स, यानी कि बहुत हद से ज़्यादा बारिश हो रही है। रेनिंग सीजन माइट कॉज अ फ्लड ड्यू टू इनसेसेंट रेन्स, यानी कि कई बार बारिश इतनी हो जाती है कि ये फ्लड भी आ सकता है। तो बहुत ज़्यादा मतलब बर्बाद करने वाली जो बारिश होती है ना, जो कंट्रोल नहीं कर सकते, उसके लिए हम वर्ड इनसेसेंट यूज कर सकते हैं। वी गेट टू सी अ कलरफुल रेनबो ड्यूरिंग द रेनी सीजन। हमें बारिश में बहुत ही सुंदर रेनबो यानी कि इंद्रधनुष दिखाई देता है बारिश के सीजन के दौरान। कुछ और सेंटेंसेस देख लेते हैं। आई डोंट वॉन्ट टू गो आउट एज द रोड्स आर वाटर लॉग्ड। मैं बाहर नहीं जाना चाहती क्योंकि सड़कें पानी से भरी हुई हैं। वाटर लॉगिंग मीन सड़कें पानी से भरना। टेक ऑफ योर शूज आउटसाइड बिकॉज योर शूज आर कवर्ड विद मड। हम बच्चों को कहते हैं ना कि बाहर जूते निकालो, तुम्हारे जूतों में कीचड़ लगा हुआ है। डोंट गो आउटसाइड, लाइटनिंग विल स्ट्राइक ऑन यू। बाहर मत जाओ, तुम पर बिजली गिर जाएगी या गिर सकती है। आई गॉट कॉट इन अ थंडरस्टॉर्म। मैं आंधी में फंस गई थी। इट हैज़ बिन रेनिंग फॉर 3 days इन अ रो, यानी कि लगातार 3 दिन से बारिश हो रही है। लाइटनिंग इज स्ट्राइकिंग आउटसाइड, बाहर बिजली चमक रही है। द स्काई इज ओवरकास्ट टुडे, आज आसमान बादलों से घिरा हुआ है। माई किड्स लाइक टू गेट वेट इन द रेन, और हम कह सकते हैं माई किड्स इंजॉय अ लॉट बाय टेकिंग बाथ इन द रेन, यानी कि बारिश में नहाना बच्चों को बहुत पसंद है। और मैं किसी से कुछ पूछना हो जैसे क्वेश्चन में, डू यू लाइक टू गेट वेट इन द रेन, क्या आपको बारिश में नहाना पसंद है? गो चेंज योर क्लोथ्स एल्स यू विल गेट सिक। जाओ कपड़े बदलो वरना तुम बीमार हो जाओगे। एल्स हम वरना के लिए यूज कर सकते हैं। आई लव द पेट्रिकोर विच कम्स फ्रॉम वेट सॉइल आफ्टर रेनफॉल। मुझे जो पेट्रिकोर होता है, गीली मिट्टी की खुशबू आती है जब बारिश होने के बाद, वो। आई लव द पेट्रिकोर विच कम्स फ्रॉम वेट सॉइल आफ्टर रेनफॉल। इट विल स्टॉप रेनिंग सून। बारिश जल्द ही बंद हो जाएगी। आई कॉट समर कोल्ड। समर कोल्ड होता है सर्द गर्म, कि मुझे सर्द गर्म हो गया है। ड्यू टू वाटर लॉगिंग पॉट होल्स कैन नॉट बी सीन। वाटर लॉगिंग मैंने आपको बताया था कि जैसे सड़कें पानी से भर जाती है ना, उनको वाटर लॉगिंग कहते हैं। पॉट होल्स मीन्स जो गड्ढे होते हैं सड़क पे पानी के, वो भर जाते हैं तो हम उनको देख नहीं पाते। तो ड्यू टू वाटर लॉगिंग पॉट होल्स कैन नॉट बी सीन, कोई भी गिर सकता है उनमें। इट्स लाइकली टू रेन टुडे, आज शायद बारिश होने की संभावना है, ये इसके लिए यूज होता है। इट्स हेलिंग, द हेल इज फॉलिंग। हेलिंग मीन्स ओले पड़ना, ओले पड़ रहे हैं, या हम कह सकते हैं द हेल इज फॉलिंग। इट हैज बिन रेनिंग ऑन एंड ऑफ ऑल डे। आज सारा दिन बारिश रुक रुक के होती रही, यानी कि जब बारिश होती है फिर रुक जाती है फिर होती है, यानी कि सारा दिन ऐसे ही चलता रहता है, तो उसको बोलते हैं ऑन एंड ऑफ ऑल द डे। मड गॉट स्पैटर्ड ऑन माई क्लोथ्स वाइल गोइंग टू द मार्केट, यानी कि मेरे कपड़ों पर कीचड़ के छींटे लग गई जब मैं मार्केट जा रही थी। नेक्स्ट है इट्स ड्रिजलिंग। जब बहुत हल्की हल्की बौछार पड़ती है ना बारिश की, जो मतलब सारा दिन चलती रहती है ऐसी थोड़ी बहुत, तो उसको बोलते हैं इट्स ड्रिजलिंग। ठीक है। नेक्स्ट है आई एम फुली ड्रेंच्ड, यानी कि जब हम पूरी तरह से बारिश में भीग जाते हैं उसको बोलते हैं ओ माई गॉड आई एम फुली ड्रेंच्ड, कि पूरी तरह से भीग जाना। Welcome back, friends. I hope you like this video and I hope you like these sentences and you will never forget these sentences, okay? And please practice these sentences at your home daily. Okay, guys? So, guys, that's all for now. I will meet you in my next video. Till then, goodbye, take care, and please keep learning. Bye bye.